क्या गजब का चिकन बना रहा है भाई, मटन। ये गजब का मटन बनाते हुए, बहुत ही स्वादिष्ट मटन चुस्ता। और ये गजब का सुंदर मटन बनाते हुए, बनाने वाला बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट मटन अपने अंदाज में खाते हुए, क्या गजब। ये देखिए, ये बता रहा है 8 बजे ये बनाते हैं मटन। भावने